आज दो प्लेटों के ऊपर 3 फैन और एक फ्रिज चला के आपको दिखाऊंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूँ आजाद सोच वाला। आज दो प्लेटों के ऊपर 3 फैन और एक फ्रिज चला के आपको दिखाऊंगा और बहुत ही बआसानी आप घर में खुद ही बना के आप किस तरह उसकी डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी पुश कर दें, जो लेटेस्ट आने वाली वीडियो बआसानी आपको मिले। तो चलो शुरू करते हैं जी। जैसे आपने थंबनेल में देखा कि दो प्लेटें 580 की दो प्लेटों को किस तरह आपने, ये आप वीडियो भी साथ देख रहे हैं कि किस तरह दो प्लेटें उन्होंने सीरियल में कनेक्ट की हैं। ये आप उनकी वायर भी देख रहे हैं। ये एन के सीरियल का ये प्लेट्स है और बहुत ही ऐसे समझे आसानी से इनकी वायरिंग खुद ही कर सकते हैं। और उसके बाद आप देख रहे हैं कि नीचे जाके उन्होंने MTTP जो 60 एम्पेयर वाला जो फोर्स कंपनी का कन्वर्टर है, और उसके बाद उन्होंने 3000 वाट का उन्होंने वो लगाया है, आप देख रहे हैं। उसके बाद उन्होंने सिर्फ और सिर्फ फ्रिज अभी चलाया इस यूनिट पे सिर्फ और सिर्फ उन्होंने फ्रिज चलाया हुआ है इस यूनिट पे। आप देख रहे हैं कि डिटेलन उन्होंने वीडियो भी आपके साथ शेयर किया है कि फ्रिज पर अभी जो AC एम्पेयर ले रहा है वो 1.7 के लगभग AC एम्पेयर ले रहा है। उसके बाद उन्होंने DC एम्पेयर भी आपको चेक कराए हैं। ये देखें कि DC एम्पेयर 22 जो एम्पेयर हैं वो यूज कर रहा है। सिर्फ और सिर्फ अभी फ्रिज है, फ्रिज की वो डिटेल बता रहे हैं। उसके बाद जो ऊपर से प्लेट का जो वायर आ रही है उसको कनेक्ट करके उन्होंने देखा है कि 29 एम्पेयर वो ले रही है। तो उसके बाद जो इन्वर्टर है, जो इन्वर्टर है 3000 वाट वाला इन्वर्टर है, वो 23 एम्पेयर वो यूज कर रहा है। ये एक डिटेलन आपको वीडियो सिर्फ और सिर्फ फ्रिज अभी इसके ऊपर चल रहा है। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि दो फैन किस तरह, ये आप देख रहे हैं कि दो फैन इसके ऊपर अब ये चल रहे हैं। ये कमरे में दोनों फैन चला दिए गए हैं और ये अब जाके डिटेलन किसकी पे कितने यूज कर रहा है कि देखें। दो फैन के ऊपर वो 2.0 एम्पेयर AC 2.0 एम्पेयर AC यूज कर रहा है। उसके बाद 30 एम्पेयर DC वो यूज कर रहा है। उसके बाद जो सोलर से जो वायर आ रही है, जो सोलर उसको मुहैया कर रहा है, वो 35 एम्पेयर वो सोलर नीचे भेज रहा है। और जो इन्वर्टर है जो यूज कर रहा है, यूटिलाइज कर रहा है, वो 30 एम्पेयर वो यूज कर रहा है। तो जो DC है वो अलग कर रहे हैं। और अब हम दो पंखे पहले चल रहे थे, अब हम तीसरा पंखा भी इसके ऊपर चला के आपको फिर एम्पेयर करते हैं। ये देखिए, ये दो चल रहे हैं और ये तीसरा, ये एक जो एम्पेयर हैं वो यूज कर रहा है। और उसके बाद जो AC है वो 2.5 AC वो आपको दिखा रहा है कि 2.5 2.5 एम्पेयर AC वो यूज कर रहा है। ये बहुत ही जबरदस्त और आसानी दो प्लेटें 580 की प्लेटें लें और उसके बाद आप MTTP का कन्वर्टर लें और उसके बाद आप जो 3000 वाट का जो इन्वर्टर है वो आप इसके साथ अटैच करके आप अपने कमरे की एक साइड पे लगा के आप बआसानी अपने उस एक फ्रिज, दो फैन को बआसानी आप चला सकेंगे। इस यूनिट को बनाने में कोई इतने रॉकेट साइंस नहीं। ये आप किसी इलेक्ट्रिशियन को, या आप अगर खुद टेक्निकल इंसान अपने सोच रखते हैं, मैं आजाद सोच वाला आपको टेक्निकल ही लिहाज से बताता रहता हूँ कि ये आइडियाज आप खुद बना के आप आसानी अपने उस इनकम में कमी ला सकते हैं और बिजली के बहरान से जो पैदाशुदा जो मुश्किलात हैं उनका हल यही है कि दो सोलर प्लेटें लें 580 की और MTTP का कन्वर्टर को साथ अटैच करें। और जो इन्वर्टर है जो वो 3000
वाट का, वो भी यूज करके बआसानी आप अपने घर की बिजली यूज कर सकते हैं और बैटरी को रात को भी यूटिलाइज किया जा सकता है। तो आज का व्लॉग करते हैं, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज।